وقد قال الرسول صلى الله عليه وسلم إن الله يبغض كل جعذري جواد سخاب في الأسواق جيفة بالليل حمار بالنهار عالم بأمر الدنيا جاهل بأمر الآخرة وقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه الحكيم ولا تصعر خدك للناس ولا تمشي في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور صدق الله وصدق رسوله صلى الله عليه وسلم سامعین گرامی آپ کے سامنے نبی رحمت علیہ الصلاۃ والسلام کا ایک حکمت بھرا قول پیش کیا اور پھر اس قول کی تائید میں اللہ رب العزت کے فرمان میں سے ایک فرمان قرآن حکیم کی آیت سورہ لقمان کی آیت نمبر 18 وہ آپ کے سامنے پیش کی ہے۔ آئیے آج کی اس مجلس میں جمعے کے اس اجتماع میں ہفتہ وار اس تعلیم میں مسلمانوں کی اجتماعی تربیت کے حوالے سے ہم سب کی رہنمائی کے لیے اللہ رب العزت ہمیں کیا عطا کر رہے ہیں اور اس کے رسول ہمیں کیا سکھا رہے ہیں۔ قرآن و حکیم، قرآن و سنت پر جب بھی عمل کیا جائے یا جب بھی اس کے بارے میں غور کیا جائے تو ایک نتیجہ ہمیشہ میں محسوس کرتا ہوں اور آپ کے ساتھ بھی اس کو شیئر کرنا چاہتا ہوں کہ اللہ نے کوئی بات ایسی نہیں بتائی جس میں اللہ کا کوئی فائدہ ہو، بلکہ ہر بات جو اللہ رب العزت نے ہمیں بتائی ہے اس میں صرف اور صرف ہمارا ہی فائدہ ہے، ہمارا ہی بھلا ہے۔ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی تعلیم ایسی نہیں دی کہ جس سے انہوں نے خود کچھ فائدہ اٹھانے کی کوشش کی ہو یا ان کی تمنا کی ہو، بلکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات بھی سراسر انسانوں کی بہتری، انسانی معاشروں کی بہتری، ہماری عزت، ہمارے معاملات کے اندر اچھائی، ہماری شخصیت میں حسن اور نکھار اور اس کی زینت کا لحاظ رکھنا، یہی اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم کا منشا رہا ہے۔ اور ایک رحیم اور کریم ہستی کی صورت میں اللہ نے بھی اور رؤوف و رحیم ہستی کی صورت میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی ہمیں ہر وہ بات سکھائی جو اچھی ہے اور ہر اس بات سے منع کیا جس سے ہماری شخصیت داغدار ہو سکتی ہے، جس سے ہماری عزت میں کمی آ سکتی ہے، جس سے ہمیں ذلت کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ اس لیے آج کی جو باتیں ہیں ان کا تعلق بھی ہماری زندگی کو سنوارنے، ہمارے معاملات کو نکھارنے اور اچھا بنانے کے ساتھ ہے، ہمارے طرز عمل کو درست کرنے کے حوالے سے ہے۔ یہ مختصر سی تمہید میں اس وجہ سے آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں تاکہ ہمیں جب بھی اللہ کے رسول کی بات اور اللہ کی بات سننے کے اتفاق ہو تو ہم یہ اچھی طرح محسوس کریں کہ یہ ہماری ہی بات کہی جا رہی ہے، ہمارے لیے کہی جا رہی ہے۔ یہ محض کوئی خوبصورت کوٹیشن نہیں ہے کہ جس کو سن کر اور سنا کر کچھ وقت گزارنا ہے ہمیں اور وہ وقت گزارنے کے بعد یہاں سے اپنا دامن جھاڑ کے باہر نکل جانا ہے، بلکہ اپنی زندگی کو ان باتوں کے ذریعے سے سنوارنا ہے۔ جہاں کہیں کوئی داغ دھبا ہو ہمارے کردار میں، ہماری سیرت میں، ہمارے معاملات میں، تو اس کو درست کرنا ہے۔
आइए देखते हैं कि अल्लाह के रसूल आज हमें क्या तालीम दे रहे हैं। रसूलुल्लाह फरमाते हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इन्नल्लाह युबगिदु कुल्ल जाज़रीन, अल्लाह ताला हर ऐसे बंदे को नापसंद करते हैं, उनसे नाराज़ रहते हैं, बल्कि उससे दुश्मनी रखते हैं कि जो तबीयत का सख्त, मिजाज का दुरुस्त और हमेशा लड़ाई झगड़ा करने के लिए तैयार रहता हो, उसके मिजाज में नरमी ना पाई जाती हो, उसके मिजाज में हमेशा एक दुरुस्तगी पाई जाती हो, जिसके करीब कोई आदमी जाते हुए घबराता हो कि अगर मैं इसके पास गया तो न जाने क्या सुनना पड़ जाएगा, जिससे मामला करते हुए लोग घबराएं कि ये ज़बान का बड़ा तल्ख है और अपने बिहेवियर के एतबार से बड़ा बदतमीज़ किस्म का आदमी है। अल्लाह के रसूल फरमाते हैं कि अल्लाह ताला ऐसे आदमी से दुश्मनी रखता है, उसको नापसंद करता है। और ख़ुद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वस्फ बयान करते हुए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ये बात बयान की है अपनी किताब हकीम में कि रसूल, हमने आपको नरम दिल, नरम तबीयत वाला बनाया है, अगर आप नरम तबीयत वाले ना होते तो ये लोग कभी आपके आसपास ना बैठते, आपके गिर जमा ना होते, आपके करीब ना आते, आपसे ये वालेहाना मोहब्बत ना रखते। हमने आपकी तबीयत को नरम बनाया है, मोहब्बत करने वाला, शफीक, मेहरबान, दूसरों के मामलात को संवारने वाला, दूसरों के आराम का ख्याल रखने वाला, हर चीज़ का लिहाज रखने वाला हमने तुम्हें बनाया है। ये अल्लाह ने अपने रसूल की तारीफ़ बयान की। फिर रसूलुल्लाह फरमाते हैं, जवादिन, तकब्बुर करने वाले आदमी को अल्लाह ताला ना सिर्फ पसंद नहीं करता बल्कि उससे दुश्मनी रखता है। अल्लाह उस शख्स को भी इंतहाई नापसंद करता है कि जिसके अंदर तकब्बुर पाया जाता है, किसी भी एतबार से कोई तकब्बुर, अपने इल्म का तकब्बुर, अपने तकवे का तकब्बुर, अपने मर्तबे का तकब्बुर, अपनी दौलत का तकब्बुर और उसका फ़ख्र, अपने ग्रेड का तकब्बुर, अपनी ज़िम्मेदारी और किसी ख़ास फजीलत का तकब्बुर, जिस शख्स में भी किसी किस्म का तकब्बुर पाया जाता है, रसूलुल्लाह फरमाते हैं कि अल्लाह ताला ऐसे शख्स से दुश्मनी रखते हैं, उसको नापसंद करते हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक बार जब तकब्बुर का जिक्र किया और कहा कि जिसके दिल में तकब्बुर का एक ज़रा भर भी हिस्सा मौजूद होगा, अल्लाह ताला उसकी तरफ रहमत की नज़र से नहीं देखेगा, तो एक सहाबी बेचैन होकर खड़े हुए और कहा कि अल्लाह के रसूल, हर आदमी ये चाहता है कि उसका लिबास अच्छा हो, उसके जूते अच्छे हों, देखने में वो अच्छा लगे, तो क्या अपने आप को बनाना संवारना, लिबास अच्छा बनाना, अपने बूदोबाश का ख्याल रखना, क्या ये भी तकब्बुर में शामिल है? तो आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि नहीं, इन्नल्लाह जमीलुन युहिब्बुल जमाल, अल्लाह ख़ुद भी बहुत खूबसूरत है और वो खूबसूरती को, हुस्न को पसंद करता है। अपने लिबास को अच्छा बनाना, अपनी शख्सियत को अच्छा बनाना, अपने मामलात को संवारना, अच्छा दिखाई देने की कोशिश करना, इसके लिए जो भी मुनासिब अहतमाम हो सकता है वो अहतमाम करना तकब्बुर में नहीं है। लेकिन तकब्बुर में वो मरहला शुरू हो जाता है कि जब आदमी अपने ऊपर फ़ख्र करते हुए अपने आप को दूसरों से ज़्यादा बड़ा समझने लगे और दूसरों को अपने से हकीर समझने लगे, अपने आप को बरतर समझने लगे और दूसरों को कमतर समझने लगे। जब भी कोई शख्स इस तरह का रवैया अख्तियार करेगा तो वो तकब्बुर के रास्ते पे चल पड़ेगा, उसका कदम वहाँ पे रखा जाएगा और ऐसे शख्स को अल्लाह ताला नज़र की, रहमत की नज़र से नहीं देखेगा बल्कि उससे दुश्मनी है अल्लाह की। फिर एक और बात अल्लाह के रसूल फरमाते हैं जिसका लिहाज हम में से बहुत सारे लोग नहीं करते, हमारे अंदर बहुत सारे अफराद भी और बहुत सारे गिरोह और जमातें भी नहीं करती,
और अब तो पाकिस्तान लगता है कि उस मरज में मुब्तला हो चुका है, और वह है सखाबिन फिल अस्वाक, बाजारों में चीखों पुकार करने वाला, बाजारों में शोर शराबा मचाने वाला, बाजारों में भगदड़ मचाने वाला, बाजारों में हलचल पैदा करने वाला, पुरमन माशरे को परेशान करने वाला। ये सारे के सारे अल्फाज इस लफ्ज़ सखाब के माना के अंदर पाए जाते हैं। सखाब शोर शराबा करने वाला, परेशान करने वाला। ट्रैफिक स्मूथली चल रही है, परेशान कर दिया जाए उसको। ग्रीन सिग्नल अभी मामूली सा रोशन ही हुआ है और चारों तरफ से हॉर्न बजना शुरू हो जाए। मौजूदा जमाने में शोर शराबा यह भी उसका एक अंदाज है। एक लम्हे की ताखीर कहीं इधर से उधर हो जाए और आगे जाने वाले को परेशान कर दिया जाए। क्यू में लोग खड़े हुए हैं और लोग शोर मचाते हुए उसको तोड़कर अपना काम पहले करने की कोशिश करें। किसी भी बाजार के अंदर चलते हुए मामलात को खराब करना और शोर शराबा मचाते हुए हलचल पैदा कर देना, खराबी पैदा कर देना, अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ऐसे बंदे को भी पसंद नहीं करता, उसको नापसंद करता है। बल्कि युबग़िदु का लफ्ज है, मैं बार बार वही तर्जमा कर रहा हूं कि अल्लाह ताला उस पर गजबनाक होता है, गजबनाक होता है जो इंसानों को अजियत देने की कोशिश करता है। और हमारी बदकिस्मती तो ऐसी है कि हम अच्छा काम करते हुए भी उसके अंदर कोई ना कोई ऐसी हरकत कर जाते हैं जिससे अल्लाह ताला खुश होने के बजाय नाराज हो जाए। ये बात बारहा आप अफराद के गोशगुजार की गई, दोस्तों को समझाया गया, हमारा एक उमूमी रवैया बनता चला जा रहा है कि हमने अपनी गलत बात को छोड़ने के लिए तैयार नहीं है। या अगर कोई शख्स किसी गलत बात की तरफ निशानदेही करे तो लोग उसको हतक समझते हैं अपनी, कि अच्छा मेरी बात की तरफ, मेरी इस हरकत की तरफ इशारा किया गया है, मैं कैसे छोड़ सकता हूं। मैं ये बात इस वजह से कह रहा हूं कि हम लोग इबादत करने के लिए अल्लाह के घरों में आते हैं और उसमें इबादत करने वाले दीगर लोगों को परेशान कर देते हैं। सब बंदी वक्त करते वक्त परेशान कर देते हैं, वुजू करते वक्त परेशान कर देते हैं, वॉशरूम में जाते वक्त परेशान कर देते हैं। जो हलचल मचाना है ये भी उसी जुमरे में आता है, लोगों को परेशान कर देना। हज के मौके पर तवाफ के दौरान धक्के लगाना, सफा मरवा के दरमियान सही हो रही तो धक्के लगाए जा रहे हैं एक दूसरे के साथ। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक बार देखा कि हज के लिए काफिले आ रहे हैं, और उस जमाने में काफिले जो चलते थे, आप जानते हैं उसका तस्वर अपने जहन में लेके आइए कि ऊंट हैं और ऊंटों पर काफिले चल रहे हैं, सामान उतारा जा रहा है, चढ़ाया जा रहा है। तो कुछ लोगों ने शोर मचाना शुरू कर दिया, पकड़ो, ये करो, वो करो, उठाओ, ये ले जाओ, वो ले जाओ। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खड़े हुए और कहा कि अल्लाह ताला को ऐसा शोर पसंद नहीं है, ऐसी हलचल परेशानी, लोगों के लिए अजियत पैदा कर देना, इसको पसंद नहीं करता अल्लाह ताला। अपने मामलात को अच्छे तरीके से स्मूथली चलाओ, आराम और इत्मीनान और करार और अच्छा तरीका, शरीफाना रवैया, ये अल्लाह ताला देखना चाहता है। और इसमें भला किसका है? यकीनन अल्लाह ताला का तो कोई भला नहीं है, भला सरासर हमारा है, सरासर हमारा है। अगर हम क्यू में लग के सारे काम करते चले जाएं तो सारे काम बआसानी हो सकते हैं। अगर हुकूमत ने यह बुरा फैसला कर ही लिया है और वो इसमें कभी नहीं बाज आने का उसने इरादा किया कि उसने खुली सड़कों को तंग कर दिया है, लेकिन हम अपनी बेवकूफ़ियों की वजह से उसे और तंग कर देते हैं कि जहां से एक गाड़ी गुजरने का मकाम और एक जगह रखी हुई है वहां तीन गाड़ियां इकट्ठी चल रही होती हैं और तीनों एक दूसरे के साथ टकरा रही होती हैं, परेशान हो रही होती हैं। यह है सखाब इन फिल अस्वाक। अब जाहिर है कि अल्लाह के रसूल ये तो नहीं बताएंगे अपने कलाम में कि सड़कों पर गाड़ियां अच्छी चलाओ, एक एक चीज का नाम लेकर तो नहीं बताएंगे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो उसूल बताए हैं कि तुम्हारी जिंदगी गुजारने के ये उसूल है
कि सड़कों पर, रास्तों पर, बाजारों में चलते हुए अपने आप को मुतमईन हालत में, पुरसुकून अंदाज में आगे बढ़ाओ और अपने मामलात को पुरसुकून अंदाज में पूरे करो।